Assemble excavator. I am excavator. I am good at digging. Doo-doo engineering fleet. I want to build a fish pond. Can you help me? ओके, No अभी करते problem. हैं। Leave it to me. बहुत जल्दी काम कर देंगे। चलो दोस्तों, गड्ढा बनाते हैं। वाओ, कितनी अच्छी ट्रैक है। चलो दोस्तों, आगे चलते हैं। चलो दोस्तों, अब पत्थर साफ कर लेते हैं। अब आगे चलते हैं दोस्तों। आगे तो बहुत सारा कचरा है, इसे साफ करने में मेरी मदद करो दोस्त। हाँ दोस्तों, आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। चलो दोस्तों, आगे चलते हैं। दोस्तों, Install handles. इसके लिए हमें बड़ा सा हुक चाहिए। ओके दोस्तों, गुड। चलो दोस्तों, इसे भी बाहर कर देते हैं। अच्छा काम किया दोस्तों। Install drills. चलो हम दूसरा इंस्टॉल करते हैं। वाह, नाइस। वाह दोस्तों, वेरी नाइस। बहुत ही अच्छा है। Install shovels. ओके दोस्तों, Shovel the gravel. चलो दोस्तों, हम इसे साफ करते हैं। चलो दोस्तों, इसे भी साफ करते हैं। Pond. चलो दोस्तों, अब हम पानी का तालाब बनाते हैं। वाह, नाइस। आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं दोस्तों। वाह दोस्तों, हमने गड्ढा तैयार कर लिया Yeah! है। The fish pond is done. पानी का तालाब तैयार होने ही वाला है। कुछ टाइम में देखते रहिए दोस्तों Let's आप। fill the fish pond. चलो हम पानी के टैंक से पानी भरते हैं। पानी भी भर गया दोस्तों। अब हमारे पास क्या आता है? Let's चलो decorate the fish दोस्तों, pond. इसे हम सजाते हैं। नाइस दोस्तों, क्या अच्छे फूल हैं। Let's तो decorate the fish दोस्तों, pond. आपको सबसे अच्छी पहले मछली कौन सी लग रही है? नाइस दोस्तों, आपने बहुत अच्छा काम किया।